तुम जानना चाहते हो ना, जब तुम मेरे पास होते हो तो मैं क्या महसूस करती हूँ? जब तुम मेरी आंखों में देखते हो, जब मेरा नाम लेते हो, जब मुझे छूते हो, तो मुझे क्या लगता है? हाँ, रुकिए। कुछ कहने से पहले मुझे अपनी आंखें बंद करने दीजिए। I love you, I love you, I love you, I love you, I love you. रंग दे तुम है गेरुआ, राधे की दिल से है दुआ। रंग दे तुम है गेरुआ। माया, मैं और साहिब कभी साथ नहीं हो सकते। तो इसमें ऐसा क्या है जो तुम्हें समझ में नहीं आ रहा? कितनी बार एक ही एक बात किस तरह से समझाऊं मैं तुम सबको? तुम्हें लगा कि भांग पिला के तुम मुझसे कुछ भी बुलवा लोगे और नशे में धुत होके मैं तुम्हारी बाहों में आके गिर जाऊंगी। और तू इसके साथ रह के तू भी बच्ची हो गई है क्या? इसको समझाने के बजाय तो इसकी हरकतों में इसका साथ दे रही है। मैं तो आपके साथ सिर्फ होली खेलने आया था। कहने की मैंने उम्मीद की थी कि भांग के नशे में आप मुझे सब सच बोल देंगी, अपने आप को भी। पर मेरी सोच गलत थी, क्योंकि आप इतनी परफेक्ट हैं वेदिका जी, इतनी परफेक्ट कि आप भांग के नशे में भी हो तो ऐसा कुछ नहीं करेंगी जो आपके लिए गलत है। मैं तुमसे नाराज नहीं रह सकती क्योंकि तुम दिल से इतने अच्छे हो। पर मैं ये भी जानती हूं कि तुम मानोगे नहीं, इसलिए तुमसे आखिरी बार कह रही हूं साहिल, मुझे इज्जत और मर्यादा के साथ जीने दो साहिब, वरना तुम्हारे खिलाफ मैं स्टॉकिंग का केस दर्ज करवा दूंगी। आपने मेरे प्यार को स्टॉकिंग का नाम दे दिया। एक शब्द, बस एक शब्द से तुम्हें इतना बुरा लग गया साहिल? और तुम्हारी हरकतों की वजह से रोज रोज मुझे जो ताने सुनने पड़ते हैं उसका क्या? कितनी गंदी गंदी बातें करते हैं सब मेरे बारे में, लेकिन तुम्हें उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तुम्हें तो सिर्फ अपनी बात मनवानी है ना? अरे क्या है साहिल, इतना क्या जरूरी है मेरे मुंह से ये सुनना कि मैं तुम्हें चाहती हूँ? तुमने किसी से कोई शर्त लगाई है या तुम्हें हारना मंजूर नहीं है? मुझे तो यही समझ में नहीं आ रहा कि एक 24 साल का लड़का एक 42 साल की औरत से चाहता क्या? अब समझी मैं। यही चाहते हो तुम, इसलिए बार बार लौटकर मेरे पास वापस आते हो। तो ठीक है, किस्सा खत्म करो साहिल, पूरी कर लो तुम्हारी चाहत, पर इसके बाद भूल जाओ मुझे। ये लो।
ये आप क्या कर रही हैं वेदिका जी? तो आपको भी ऐसे ही लगा कि मैं उस पांडे की तरह एक घटिया, गिरा हुआ, लीचड़ किस्म का इंसान हूं? मैंने आपसे प्यार किया है वेदिका जी, सच्चा प्यार। और ये प्यार इज्जत पे टिका हुआ है। आपकी इज्जत पे हाथ कभी नहीं डालूंगा मैं, और ये बात अब बदल नहीं सकती। शुरुआत से सिर्फ आप ही से प्यार किया है मैंने, उस कॉफी शॉप से, फिर उस दुकान पे, और उसके बाद उस सिनेमा हॉल में। और एक और बात जानती हैं आप, जितनी बार आपको मिला हूं, ये प्यार सिर्फ बढ़ते गया वेदिका जी, सिर्फ और सिर्फ बढ़ते गया है। मेरा प्यार सिर्फ फिजिकल अट्रैक्शन नहीं है वेदिका जी। अपनी पूरी जिंदगी आपको मैं बिना छुए प्यार कर सकता हूं, इतना प्यार कर सकता हूं। और आपका मेरे लाइफ में होना मेरे लिए बस इतना काफी है। लेकिन आपने तो मेरे प्यार को हवस बना दिया वेदिका जी। मेरी मोहब्बत को बहुत छोटा कर दिया आपने। आपने मेरे प्यार को कभी समझा ही नहीं। रुको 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 रुको। हैप्पी होली। ये फिर आदम का यहाँ पता नहीं क्या खाकर पैदा किया है इसके माँ बाप ने है? अरे तेरे संग तो चिपक ही गया है ये चुम्बक की तरह। सुन, जब इतना पगलाए ही जा रहा है वो तेरे पीछे, तो शादी कर ले तू उससे और राख डाल चूल्हे में। माँ, जिंदगी में एक बार भी अगर आप मुझे कोई सही सलाह दे देना तो पैर पड़ूंगी मैं आपके, लेकिन आप मेरा भला सोचते ही नहीं हो। चुप कर, तेरी भलाई के बारे में हम कहीं ज्यादा जानते हैं। और रहा फर्क ये उम्र का, तो लात मारते हैं हम ऐसे तकियानूसी पचड़ों को। साहिल अग्रवाल का रिश्ता मंजूर है हमें हमारी बेटी के लिए। और तू कहे तो हम आज ही उस सड़ियल बड़ी अम्मा के घर भी चले जाएंगे तेरा रिश्ता लेकर। दिमाग खराब हो गया है आपका, पता नहीं क्या क्या सोच रही हैं आप।
अरे सुन तो सही वेदिका, कभी तो हमारी बात मान ले। पहले वो मुर्गा गौतम कमीना निकला और अभी माँ बेटी मिलकर साहिल को फंसाने में लगे हैं। ये बात मुझे बड़ी अम्मा को बतानी होगी। साहिल नहीं आया अभी तक, सब इंतजार कर रहे हैं, किसी को फिक्र ही नहीं है उसकी। अम्मा, वो करण के साथ होगा ना, होली पर हमेशा साथ ही रहते हैं, घर घर गए होंगे होली खेलने के लिए। अब आ भी जाओ साले साहब, इतना मत तरसाओ। एक आधा भांग के लड्डू आके हमारे साथ भी खा लो। माइंड ना करिएगा, फिर वेदिका का जिक्र करेंगे हम, फिर होगा ड्रामा, हंगामा। होली का रंग तो तभी जमेगा। रंग बरसे भाग गया चाची जी, चाची कौन भाग गया चाची जी? भाग गया, बुढ़िया के साथ भाग गया। क्या तमाशा लगा के रखा है तुमने? हाँ, चाची जी बड़ी अम्मा है। मम्मी चलो, मम्मी बड़ी माँ चलो। अंदर लेके जाओ से। चल चल। हम काहे जाए अंदर? तुमको जाना है तो तुम जाओ, जाइए। मम्मी आपकी तबीयत ठीक नहीं? हम नहीं डरते आपसे। मुंह बंद रखो अपना। आप अपना मुंह बंद करो। गौरी, अंदर लेके जाओ सर। चुप। चलिए चलिए चलिए। मम्मी चलो। बुढ़िया के साथ आ गया। मम्मी आ जाएगा तो आ गया। बढ़िया है, बेटा नहीं तो माँ ही सही। साले साहब बिल्कुल अपनी माँ पर गए ड्रामा करने में। अब बस वो भी आ जाए तो मजा आ जाएगा आज होली का। बड़ी अम्मा, बड़ी अम्मा साहिल नहीं आएगा। कहाँ बोल रही हो तुम? साहिल नहीं आएगा? क्या हुआ उसे? बड़ी अम्मा, मैं वेदिका के मोहल्ले गई थी, साहिल वहीं पर था। वहां मैंने जो कुछ भी देखा और सुना, अगर आप सुन ले तो आपके बेहोश उड़ जाएंगे। साहिल और मेरी शादी? ऐसा सोच भी कैसे सकती हैं आप? तो इसमें गलत ही क्या है? देख वेदिका, जरा ठंडे दिमाग से सोच, है? घर वालों के घर की बहू बनेगी तो, और हम भी माला माल हो जाएंगे। बता क्या गलत है इसमें? है? देख वेदिका, एक लौता बेटा है वो साहिल, और कोई हम थोड़ी पीछे पड़े हैं उसके। प्यार करता है वो तुझसे, और वो भी दीवानों की तरह। हद से हद क्या होगा है? कि उसकी बड़ी अम्मा वो बवाल मचाएगी, लेकिन एक ना एक दिन तो मान ही जाएगी ना, और फिर तू राज करेगी महलों में। बस करिए ये बातें बोलना। सुन ना वेदिका, देख आज होली का दिन है और वो खुद चल कर आया है तेरे घर पर। इससे अच्छा मुहूर्त तो और हो ही नहीं सकता। अग्रवाल परिवार में ये पहली बार हो रहा है कि होली के दिन जश्न नहीं मातम मनाया जा रहा है, और ये सब उस अधेड़ उम्र की औरत वेदिका के चक्कर में हो रहा है। हैप्पी होली बड़ी अम्मा। हैप्पी होली, हैप्पी होली, हैप्पी होली, हैप्पी होली, हैप्पी होली एवरीवन। कलर तो लगाओ ना अपनी बड़ी अम्मा को। हैप्पी होली बड़ी अम्मा। गरी जीजी, हैप्पी होली, हैप्पी होली, हैप्पी होली तुझ, हैप्पी होली। हाँ एक मिनट, टीका तो बनता है। हैप्पी होली जीजू,
हैप्पी होली साले साहब। ओह सॉरी सॉरी, इतनी सारी भांग पीने के लिए। पहली बार टूटे हुए दिल के साथ मैं होली खेल रहा हूं। वैसे आप में से कोई मुझे पूछेगा नहीं कि मेरा दिल क्यों टूटा है। आपको तो पता ही होगा। मैं फिर से बताता हूं। आपकी होने वाली बहू ने मेरे सिर पे काला टीका लगा दिया और कहा कि मैं एक स्टॉकर हूं। उन्हें लगता है कि मैं उनके पीछे पड़ गया हूं। अच्छा, तो ये मसला है। कांग्रेचुलेशंस, आप जीत गए। कौन हूं मैं? स्टॉकर। मैं हूं एक स्टॉकर हूं मैं। स्टॉकर हूं मैं जीजू। मैं एक स्टॉकर हूं। कमरे में लेके जाओ इसको। माइंड ना करेगा जीजू, मैं स्टॉकर हूं। नहीं, कमरे में लेके जाओ। मैं स्टॉकर हूं जीजू। आज हमारे घर में होली के रंग में भंग डालकर तुमने अच्छा नहीं किया है वेदिका। तुम देखो क्या करते हैं हम तुम्हारे साथ। इधर आओ। मैं आपकी बात नहीं सुनने वाली। आपको जो भी कहना है अपने बेटे से जाके कही। हम भी तुमसे कोई बात करने नहीं आए। तुम जैसी औरतों की नीयत को हम अच्छी तरह से समझते हैं, इसलिए जो तुम्हें चाहिए वो देने आए हैं। हवाई जहाज के टिकट है, वो भी बिजनेस क्लास के। इंदौर में 2 कमरों का घर, 15 लाख की गाड़ी और एक अव्वल स्कूल में दाखिले के लिए एक चिट्ठी है। अपना बोरिया बिस्तरा बांधो और उड़न छू हो जाओ इस शहर से, और फिर वापस पलट के मत आना कभी भी यहां पर। खड़ी कहो, जाओ। समझ क्या रखा है मुझे? आपके हुक्म की गुलाम नहीं हूं मैं। अपना बेटा तो संभलता नहीं। हिम्मत है तो उसे जाके रोकी, और ये सब उसे दे दीजिए। उसे भेजिए इंदौर बिजनेस क्लास की टिकट में। उसे घर खरीद के दीजिए और दूर हो जाइए हमसे, आप भी और वो भी। साहिल बेटा है हमारा। अग्रवाल खानदान का इकलौता चिराग है, वो शहर छोड़ के क्यों जाए? फसाद की जड़ तुम हो, तुम शहर छोड़ के जाओगी। बड़ी चालाकी से ना करके हमारे बेटे को बढ़ावा देती रही, और आज तो हमारा शक यकीन में बदल गया जब तुमने अपनी लालची माँ से भी हाँ करवा लिया, और अब तुम भी हाँ कर दो। देखिए, मुझे आपको कोई जवाब या सफाई देने की जरूरत नहीं, लेकिन एक बात मैं आपसे कह देती हूँ, मैं और मेरा परिवार ये शहर छोड़कर कहीं नहीं जाएंगे। मैं गलत नहीं हूं, इसीलिए मुझे भागने की जरूरत नहीं। आप जबरदस्ती मुझे दोषी होने का एहसास नहीं दिला सकते। हमसे बदतमीजी मत कर, वरना इस शहर तो क्या पूरे देश में। इससे पहले कि मुझे आपको मेरे घर से बाहर निकालना पड़े, आप खुद चले जाइए और लौटकर कभी वापस मत आइएगा। हैप्पी होली। बहुत शातिर बनती है तू वेदिका माथुर। जैसी बड़ी उम्र वैसी बड़ी बातें हैं तेरी, मगर याद रखना
अगर जो तेरी वजह से हमारे बेटे की कश्ती डगमगाई तो तेरी जिंदगी में सैलाब ले आएंगे हम। ये शहर तो क्या, देश के किसी कोने में रहने लायक नहीं बचेगी तू। साहिल के सर से तेरा फितूर उतारने के वास्ते अगर जो हमें तेरा नामो निशान भी मिटाना पड़ा ना, तो वो भी करने से चूकेंगे नहीं हम। ये वादा है हमारा।